दोनों लेग्स में कॉन्स हुए थे। मैं बेसिकली पहले सर्जन्स के पास गया था, उन्होंने मुझे ये सजेस्ट की कि इसको सर्जरी करके आपको रिमूव करना पड़ेगा, तो फिर भी उन्होंने बोला कि इसमें कोई गारंटी नहीं रहती, सर्जरी के बाद वो वापस लैप्स करेगा। मेरे एक फ्रेंड ने मुझे सजेस्ट किया कि इसका क्योर होम्योपैथी में है। वो मनाकृति क्लिनिक में अराउंड दिसंबर 2017 आया था। मेरा पूरा एक बेसिक मेरी प्रोफाइल बनी थी मुझे देख के कि मेरी ईटिंग हैबिट से लेके मेरी क्या पूरी पैटर्न है, मेरा डेली डे कैसा रहता है, वो हिसाब से मुझे मेडिकेशंस दी गई थी। वो मेडिकेशन की वजह से अराउंड इन अ मंथ मुझे बिना कोई सर्जरी के कुछ भी साइड इफ़ेक्ट्स के बिना कॉन्स रिमूव हो गए और अभी तक वो रिलैप्स नहीं हुए। इसके अलावा मुझे बचपन से कफ एंड कोल्ड की टेंडेंसी थी, तो मुझे फ्रिक्वेंटली कफ एंड कोल्ड हो जाता था और मुझे एंटीबायोटिक्स से उसको सरपास करना पड़ता था। लेकिन इसके लिए भी मैंने मनाकृति क्लिनिक से मेडिसिन लिए और बिकॉज ऑफ दैट अभी मुझे जो मेरा पहले फ्रीक्वेंसी जो था कफ एंड कोल्ड होने का वो बहुत ही कम हो गया है और डेफिनेटली इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है, तो वो भी एक एडेड एडवांटेज है। डेफिनेटली जो मुझे पहले सजेस्ट किया गया था कि एलोपैथी और सर्जरी से ही कॉन निकलेंगे, होम्योपैथी में बिना कुछ सर्जरी और बिना कुछ एलोपैथिक मेडिसिन लिए बिना ही पूरे कॉन सब कुछ रिमूव हो गया, तो मेरे लिए भी एक अच्छी बात है। थैंक यू।